स्टीयरिंग ओपन कर दिया सर। किस तरह आवाज़ आ रही है देखिए आप। ये टॉप सेंसर, इसके नीचे बेरिंग्स आते हैं। ये मोटर के अंदर भी बेरिंग्स आते हैं इसके। मोटर ओपन कर दिया, मोटर अच्छा है, मोटर में कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ये साउंड आ रहा है इसमें के टॉप सेंसर बेरिंग अपन डालेंगे तो साइलेंट हो जाएगा। हम जो काम करें इसमें रैक में बुश डाले थे, ये राड पूरा अच्छी तरह से ग्राइंडिंग करके इसमें बुश कट करके डाले, और ये साइड में डंपर किट पूरा से किट डाले अंदर। हम जो काम करे थे उसमें प्रॉब्लम नहीं है। ये क्या